जब मैंने अपने लाइफ का पहली बार हवाई यात्रा किया था, तो अभी रात हो रहा था और मैं जा रहा था रांची से चेन्नई जाने के लिए। देवघर से फ़्लाइट नहीं है चेन्नई का, इसलिए रांची जा रहा था ट्रेन से रात को, और कल सुबह को मेरा फ़्लाइट भी था, इसलिए जल्दी जाना था। तो चलिए, अब यहाँ पर मैं रांची पहुँच गया था और अपने अंकल का घर में था, और हम सब रेडी हो रहे थे फ़्लाइट पकड़ने के लिए, क्योंकि फ़्लाइट का समय हो रहा था। मेरा भाई हमको बाय बाय बोल रहा था। यहाँ पर मेरे अंकल, हम, पापा और दादी जा रहे थे। अब हम सब ऑटो पर बैठ चुके थे और मेरे पापा रिकॉर्डिंग कर रहे थे, क्योंकि मैं बहुत एक्साइटेड था और रिकॉर्डिंग करना भूल गया। तो मैं एयरपोर्ट पहुँच चुका था और अभी पापा रिकॉर्डिंग कर रहे थे, क्योंकि मैं छोटू पापा के साथ बात कर रहा था कि कहाँ कहाँ घूमने जाना है चेन्नई में जाके। और यहाँ हम सब एयरपोर्ट के अंदर आ चुके हैं फ़्लाइट का बोर्डिंग पास लेने के लिए।